भाई मत करना शादी, मैं बोल रहा हूँ तुझे यार, शादी करने के बाद में जिंदगी बर्बाद है। 4 दिन की चांदनी है भाई, 4 दिन तक तुझे अपनी औरत की शक्ल ना अच्छी लगी, उसके बाद में किसी मरी हुई कुतिया से कम नहीं। चुड़ैल है चुड़ैल, कुत्ता काट लेता है ना तो उसका जहर उतर जाएगा, इंजेक्शन बना है उसके लिए, लेकिन औरत का कोई इलाज नहीं भाई, कोई भाई इंजेक्शन नहीं बना इतना आज तो तक। कर देना मत यार, करना, जिंदगी खराब सब्सक्राइब प्लीज हो जाएगी, ऐसा शोएब बोल रहा था। प्लीज। मैंने कहा उसको यार ऐसा कुछ नहीं है यार, मेरी बीवी तो बहुत प्यारी है। किस तरह से उसको अच्छा लगता है शादी शादी के बाद में और जिंदगी अच्छी हो जाती है भाई। अब लाइक उसकी कर दो सोच यार यार, अपनी अपनी प्लीज। सोच है यार।